हेलो गाइस दोस्तों, आपने बचपन में डॉल्स के साथ तो खेला ही होगा। दोस्तों मैं आज आपको 5 ऐसे वीडियो क्लिप दिखाने जा रहा हूं जिसको देखकर आप चौंक जाएंगे और भूतों पर यकीन करना स्टार्ट कर देंगे। नंबर 1। दोस्तों ये वीडियो क्लिप लंदन की एक लाइब्रेरी का है। दोस्तों इस वीडियो क्लिप में आप साफ देख सकते हैं कि कुछ कुर्सियां अपने आप मूवमेंट कर रही है। दोस्तों इसके बाद लैपटॉप अपने आप ऑन हो जाना, कुर्सियों का अपने आप मूवमेंट करना। दोस्तों इस वीडियो को बहुत ही विचित्र बनाता है। दोस्तों जब इससे यूट्यूब पे वहाँ के कर्मचारियों द्वारा अपलोड की गई थी तो यहाँ वो वीडियो बिल्कुल रातों रात ही वायरल हो गई थी। दोस्तों इसी वजह से हमने इस वीडियो क्लिप को अपने इस यूट्यूब चैनल इस यूट्यूब वीडियो में नंबर 1 पे डाला है। दोस्तों ये वीडियो क्लिप अलग अलग सीसीटीवी कैमरों में कैद हुई है, तो दोस्तों आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये वीडियो क्लिप बिल्कुल ट्रू हो सकता है। दोस्तों इस वीडियो क्लिप में बहुत सारे मूवमेंट हो रहे हैं जिनको देखकर आप चौंक जाएंगे और यकीन करना मुश्किल हो जाएगा कि ये सच में ऐसा हो सकता है क्या। दोस्तों मगर इस यहाँ पर काम करने वाले कर्मचारियों का कहना है कि इस वीडियो में कोई भी छेड़छाड़ नहीं की गई है। तो दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में बहुत ही अजीबोगरीब मूवमेंट देख सकते हैं आप। नंबर 2। दोस्तों इस वीडियो में क्लिप में आप साफ देख सकते हैं कि एक लड़की चेयर पे बैठी हुई है। उसके बाद उसके पीछे से कुछ हलचल होता है जिससे लड़की पीछे देखती है। उसके बाद वहाँ पे खड़ा एक चेयर अपने आप मूवमेंट करता है और लड़की धक्के से गिर जाती है। उसके बाद लड़की बहुत ही घबरा जाती है, जिसके बाद वो भागने की कोशिश करती है। उसके बाद देखिए क्या हुआ। दोस्तों जब वो भागने की कोशिश करती है तो कुर्सी टेबल अपने आप दरवाजे पे नॉक हो जाते हैं और लड़की डर के मारे बेहोश हो जाती है। नंबर 3। दोस्तों ये डॉल जर्मनी के एक कपल ने एक म्यूजियम को गिफ्ट किया था। दोस्तों उनका दावा था कि ये डॉल उनकी बेटी को उन्होंने अपने बर्थडे पे गिफ्ट किया था। दोस्तों जब उसकी बेटी की डेथ हुई तो इस गुड़िया से बहुत ही ज़्यादा डरावनी आवाज़ें आना स्टार्ट हो रही थी। दोस्तों ये आवाज़ें कुछ ऐसे थी कि कोई रो रहा है। दोस्तों और भी बहुत ज़्यादा इसमें आवाज़ें आ रही थी। जब ये म्यूजियम को दान किया तो वहाँ पर भी बहुत सारी आवाज़ें आ रही थी। नंबर 4। दोस्तों आप इस वीडियो क्लिप में साफ देख सकते हैं कि एक स्टाफ चेक कर रहा है कुछ। दोस्तों मगर ये क्या चेक कर रहा है? दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही है इस कमरे से, इसलिए वो यहाँ पर चेक कर रहा है। दोस्तों जब ये बहुत ज़्यादा चेक करने लगा तो देखिए इसके बाद क्या हुआ। दोस्तों आप साफ देख सकते हैं कि काला परछाई जो वहाँ से निकली। वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिए। एक परछाई वहाँ से निकली है, लेकिन उस वर्कर को कुछ समझ नहीं आया, उसे कुछ नहीं दिखा, इसलिए वो वहाँ से जाने लगा। लेकिन दोस्तों कैमरे में वो सारे मूवमेंट रिकॉर्ड हो गए जो कि वहाँ पर घटित हुई। दोस्तों आप साफ देख सकते हैं इस काले का, ये देखिए दोस्तों। नंबर 5। दोस्तों ये वीडियो क्लिप एक रेस्टोरेंट का है। दोस्तों आप इसमें एक आकृति साफ देख सकते हैं, ये एक भूतिया आकृति है। दोस्तों जब एक लड़का कुछ निकालने के लिए गया तो
उसके बाद देखिए क्या हुआ, 2 बॉटल्स अपने आप गिर गए। ऐसा लग रहा है कि किसने इसे धक्का दिया है, वो भी जानबूझ के। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, आप साफ देख सकते हैं कि वहाँ पर एक महिला खड़ी हुई है और उसके बाद जो कुछ होता है वो महिला वहाँ पर डर जाती है। ये देखिए क्या हुआ, देखिए दोस्तों कुछ ग्लास जैसा उसके आगे बढ़ता है, उसके बाद वहाँ पे गिर जाता है, वो भी अपने आप। देखिए दोस्तों वो भी अपने आप बहुत ही तेज। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। अगर आप इसका पार्ट 2 चाहते हैं